नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप लोग। चलिए हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। मैं आपको एक पोस्टर मेकिंग करना बता रही हूँ, जिसमें आधा पोस्टर मैं ड्रॉ करूँगी और बाकी का आपको करना पड़ेगा। तो मैंने कहा था कि पोस्टर बनाते हुए सबसे पहले क्या होता है, उसकी पोस्टर की आउटलाइन बनाई जाती है। तो हम आउटलाइन बना देते हैं। ये देखिए, मैंने आउटलाइन बना ली। अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ लिख देते हैं। हम हेडिंग डालते हैं इसका, क्योंकि पोस्ट का हेडिंग होता है, तो हम हेडिंग डाल देते हैं। और मैं हेडिंग के लिए ऑरेंज कलर चूज कर रही हूँ। ठीक है, तो हेडिंग है हमारा नॉइज पोल्यूशन। ठीक है, अब पोस्टर में क्या होता है, पिक्चर्स भी होती हैं और कुछ स्लोगन्स भी, या कुछ मैटर भी होता है। तो हम क्या करेंगे, पहले मैं आपको पिक्चर्स बता देती हूँ कि आपको क्या बनाना है। तो जैसे एक ब्लॉक हमने ये लिया, एक ब्लॉक ये लिया। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, एरोप्लेन बनाएंगे। क्या करेंगे, एरोप्लेन बनाएंगे। यहाँ पर आप एक लाउड स्पीकर बनाएंगे। ठीक है, यहाँ पर आप एक मंदिर बना दीजिए और उसकी घंटी बनाएंगे। फिर यहाँ पर आप कुछ भी मीटिंग वीटिंग, वो कोई प्रदर्शन वगैरह बना दीजिए। तो इस तरीके से 4 चित्र बना दीजिए। अब इस साइड में मैं पेन चेंज कर लेती हूँ। इस साइड में आपको क्या करना है, कॉजेज लिखने हैं। कॉजेज लिखने के लिए हम कलर ले लेते हैं, ये वाला CAUSE। ठीक है, और प्रिवेंशन। प्रिवेंशन मतलब स्टॉप, यानी कि इनको रोकने के साधन। तो इधर के लिए जैसे कॉजेज वाला कॉलम था, उसमें आप क्या करेंगे, आप लेंगे पहला ट्रैफिक। ठीक है, दूसरा रिलीजियस इवेंट्स। तीसरा पब्लिक इवेंट्स या पब्लिक प्लेसेस, आपने जो जो लिए हैं। चौथा लाउड स्पीकर्स। लाउड स्पीकर्स, ठीक है, ये तो हो गए कॉजेस। आप और भी ऐड कर सकते हैं। फिर हम लेंगे प्रिवेंशन। ठीक है, प्रिवेंशन में हम क्या करेंगे, हेडिंग टॉपिक लिख लेते हैं, लिमिट ऑफ लाउड स्पीकर्स। लाउड स्पीकर में दूसरा साइलेंसर्स। ठीक है ना, साइलेंसर्स वो आपको यूज़ करने हैं बाइक में। फिर पब्लिक में एक लिमिट ऑफ
लाउड स्पीकर्स या लिमिट ऑफ लाउड या स्पीकर्स इन पब्लिक। अब हमने क्या किया था, आउटलाइन बना ली थी, बीच में चित्र बनाए, यहाँ हेडिंग हो गया, यहाँ आपने कॉजेज लिखे, यहाँ प्रिवेंशन लिख दिए। तो इस तरीके से आपका पोस्टर बनेगा। मैंने आपको एक आइडिया दिया है, अब आपको इसे कंप्लीट करना है। ओके, थैंक यू।